الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بزرگان محترم اور برادران عزیز، جیسا کہ معلوم ہے آپ حضرات کو، ہم سب کو شعبان کا مہینہ چل رہا ہے. آج شعبان کی 8 تاریخ ہو گئی، رمضان میں بہت تھوڑے سے دن باقی رہ گئے ہیں. اور میں بار بار عرض کر چکا ہوں، یہ بڑا برکتوں والا مہینہ ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رجب اور شعبان دونوں کے بارے میں دعا کی ہے کہ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. یا اللہ ہمیں برکت دے رجب کے مہینے میں بھی اور شعبان کے مہینے میں بھی، اور ہمیں رمضان تک پہنچا دے، یعنی ہمیں رمضان تک زندہ رکھ، تاکہ رمضان کے روزے، رمضان کی عبادتیں اور اللہ تعالیٰ کی بخششیں رمضان کی نصیب ہو جائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی دعا کرنی چاہیے، ہم بھی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ پہنچا دے وہاں تک. بڑا برکتوں والا مہینہ ہے. اس مہینے میں خاص طور سے 15ویں شب، 14 تاریخ گزار کر 15ویں روزے کی شب، 14 اور 15 تاریخ کے درمیانی شب، یعنی اگلی مرتبہ جو جمعہ آ رہا ہے، اگلی جمعرات اور جمعہ کے درمیان جو شب آ رہی ہے، یہ شب براءت کے نام سے مشہور ہے، لیلۃ البراءت کے نام سے مشہور ہے. بھیا ایک بات آپ سے پوچھ لوں، میری آواز صاف سنائی دے رہی ہے آپ حضرات کو؟ کیوں بھائی، آپ حضرات بتائیے، صاف سنائی دے رہی ہے؟ ٹھیک ہے. لیلۃ البراءت، ہم اردو میں اس کو شب براءت کہتے ہیں، اصل میں لیلۃ البراءت ہے، بری ہونے والی رات. اس کے اندر اللہ تعالیٰ بری فرما دیتے ہیں بہت سارے گناہگاروں کو اور مخشش فرما دیتے. احادیث میں اس کی بڑی فضیلت آئی ہے، بہت تفصیلات آئی ہیں. ہر حدیث تو اگرچہ سند کے اعتبار سے قابل اطمینان نہیں ہے، لیکن ساری مجموعی احادیث کا مجموعہ سے یہ بات ثابت ہے کہ اس رات میں عبادت کرنے کا بڑا خاص ثواب ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ اپنی خاص رحمتیں نازل فرماتے ہیں، گناہگاروں کے گناہ معاف فرماتے ہیں، اور لوگوں کی حاجتیں اللہ تعالیٰ پوری فرماتے، جو مانگی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ پوری فرماتے ہیں. اس واسطے اس رات کو جاگنے کا اہتمام کرنا چاہیے. اگلا جمعہ جو ہوگا، یہ 15ویں شعبان کا جمعہ ہوگا، لیلۃ البراءت گزر چکی ہوگی، اور 15ویں تاریخ کو روزہ رکھنا یہ بھی احادیث میں ہے، اور اس کی بھی فضیلت ہے کہ اس میں روزہ رکھا جائے. چونکہ کے بزرگوں کا معمول چلا آ رہا ہے کہ راتوں کو جاگتے تھے، 14ویں 15ویں شب کو،
और 15वें दिन का रोजा भी रखते थे। रोजा फर्ज व वाजिब तो नहीं है लेकिन रखे तो बड़ा अजर व सवाब है। और हमारा मशवरा तो ये होता है कि अगर किसी के जिम्मे रमजान के रोजे कजा बाकी हैं तो वो इस तारीख में रोजा रख ले, नफली रोजे की बजाय फर्ज रोजे की नीयत से रोजा रख ले तो ताकि फरीजा अदा हो जाए। और अगर फरीजे पूरे हो चुके हैं, कोई रोजा उसके जिम्मे नहीं है तो ये रोजा नफली हो जाएगा। एक खास बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अहदीस में यह आई है कि आप शाबान के महीने में रोजे सारे महीनों से ज्यादा रखते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमेशा मामूल रहता था कि महीने के दरमियानी तारीखों में और आखिरी तारीखों में रोजे रखा करते थे, लेकिन शाबान में सबसे ज्यादा रोजे आप शाबान में रखते थे। रमजान के अलावा बाकी तमाम महीनों में इतने रोजा नहीं रखते थे जितने शाबान में रखते थे। अजवाज मुतहरात का मामूल भी यही नकल हो रहा है। इसमें इस बात के भी इससे भी पता चलता है कि इन दिनों में नफली रोजों का भी अजर और सवाब ज्यादा है। और एक बात खास तौर से यह है, इसका एहतमाम करना चाहिए। बहुत सारे हजरात के रिजिम में रोजे रह जाते हैं किसी बीमारी की वजह से या सफर की वजह से, पिछले रमजान के रोजे रह गए तो नया रमजान शुरू होने से पहले पहले पिछला हिसाब बेबाक कर दे और इन दिनों को बड़ा गनीमत समझ कर रोजे रखे जाएं तो ये बड़ी खुशनसीबी की बात होगी। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। किसी के जिम्मे अगर रोजे हैं तो शाबान का महीना इस काम के लिए बड़ा अच्छा है कि रमजान से पहले पहले पिछला हिसाब बेबाक हो जाए। अल्लाह ताला इसकी तौफीक अता फरमाए। इस रात में इबादत करना बहुत अफजल है। किसी को तौफीक हो पूरी रात जागने की तो यह भी बड़ी नेमत है, लेकिन अगर पूरी रात न जाग सके तो जितनी हो सके इबादत कर लें रात को, ईशा की नमाज के मुत्तसिल बाद या आखिर शब में उठकर। और अगर इतना भी नहीं कर सकते, नफली इबादतें नहीं कर सकते, तो कम से कम इतना तो कर लें इस रात में कि ईशा की नमाज भी जमात से पढ़ें, मगरिब की नमाज भी जमात से पढ़ें और फजर की नमाज भी जमात से पढ़ें। जो शख्स ये काम कर लेगा, मगरिब और ईशा की नमाज जमात से पढ़ ले और सुबह की नमाज भी जमात से पढ़ ले मर्द, तो वो भी इस रात की बरकत से महरूम नहीं रहेगा। तो इस वास्ते बजाय इसके कि लहवोलईब में मुबतला हूं, ये काम किया जाए कि अगर पूरी रात जागे तो बहुत अच्छा, वरना कम से कम इतना तो करें कि जितना हो सके इबादत करें। नफली इबादत अगर नहीं कर सकते ज्यादा तो कम से कम नमाज बा जमात अदा करें। मर्द और औरतें अपने सही वक्त पर तीनों नमाजें एहतमाम से पढ़ें। इंसानों की अहादीस में आता है कि इस रात में बहुत लोगों की मगफिरत होती है, लेकिन गुनाह कबीरा करने वालों की मगफिरत तौबा के बगैर नहीं होती। इस रात में इबादत करने से गुनाह माफ होते हैं बेशुमार इंसानों के, लेकिन तौबा अगर किसी कबीरा गुनाहों की मगफिरत इससे नहीं होती जब तक आदमी तौबा ना करे। और बंदों के हुकूक से तौबा जो है मामला, अगर किसी बंदों का हुकूक बाकी रह गए हैं तो वो तौबा से भी माफ नहीं होते जब तक बंदे के हक अदा ना किए जाए या उससे माफ न करा लिया जाए। मामलात नाजुक हैं। अल्लाह ताला से उम्मीद रखनी चाहिए बख्शिश की और मांगते रहना चाहिए। अपने अंदर हमारे अंदर नक्स बहुत हैं, अल्लाह ताला से नक्स की हम दुआ मांगे कि अल्लाह हम नाकिस हैं, हमारा अमल भी नाकिस है, लेकिन आप तो कमाल सरापा कमाल हैं, अपने कमाल में हमारे नक्स को छुपा दीजिए, सत्तारी कर दीजिए, हमारे गुनाहों को माफ कर दीजिए। वो रहम करने वाला है, बहुत रहम करने वाला है, माँ बाप से भी ज्यादा रहम करने वाला है, उसके बराबर कोई रहम करने वाला नहीं मिलेगा। अरहमुर रहीमीन है, रहमान है, अरहमुर रहीमीन है। अल्लाह ताला इस महीने को हमारे लिए बरकतों का महीना बना दे।
रहमत का और बख्शिश का ज़रिया बना दें। एक बात और हमारे यहां मुश्किल ये हो गई है कि नेक कामों के अंदर अंदर शैतान ने अपना हिस्सा भी लगा दिया है। अब शबे बरात में हिंदुओं की नक्काली में मुसलमानों ने आतिशबाजी और चिरागा वगैरह करने का भी एक रस्म डाल रखी है। शबे बरात में चिरागा करते हैं बाज लोग और आतिशबाजी करते हैं बाज लोग, कसरत से होता है। ये बीमारी चली है मुसलमानों में बजाय हिंदुओं की दिवाली की रस्म से। हिंदुओं की दिवाली की रस्म है कि उनके वो चिरागा करते हैं और दिए जलाते हैं, तो इस रस्म चली है। मुसलमानों ने बहुत सारी बुरी आदतें उनसे सीख ली, क्योंकि हिंदू हमारे हिंदुस्तान में, मुत्तहिदा हिंदुस्तान में अक्सरियत में वो थे, मुसलमान अकलियत में थे, तो उनकी बहुत सारी बुरी आदतें, खराब आदतें, मुशरिकाना आदतें हमारे अंदर आ गई हैं। तो उनमें से एक ये बात भी आ गई कि बाद बेचारे नावाकिफ मुसलमान इस रात में आतिशबाजी भी करते हैं, चरागा भी करते हैं। ये बड़े हराम है, बिल्कुल नाजायज है, इससे इज्तनाब करना चाहिए और दूसरों को भी बताना चाहिए अपने खैरख्वाही के साथ, मोहब्बत के साथ, हमदर्दी के साथ कि वो इस गुनाह से बचें। अगर नेक नाम काम नहीं कर सकते तो कम से कम गुनाह तो ना कमाए इस रात के अंदर। अल्लाह ताला हमारे सब मुसलमानों को इसकी तौफीक अता फरमाए कि इस रात में इसके रात की अहमियत को समझें और उसके मुताबिक अमल करें। ये शाबान का महीना मैं कह रहा था कि दीनी मदारिस के लिए भी बड़ा अहम महीना है। सालाना तालीम खत्म होती है, सालाना इम्तिहानात खत्म होते हैं, तलबा अपने मदरसों से रुखसत होकर अपने वालिदैन के पास चले जाते हैं। मुख्तलिफ मुल्कों के तलबा होते हैं, दूर दराज शहरों के होते हैं, हमारे दारुल उलूम में तो दुनिया भर के तलबा होते हैं, अमरीका के, कनाडा के, इंग्लैंड के, यूरोप के, ऑस्ट्रेलिया के, अफ्रीका के, यूरोप के, दूर दूर तक के तलबा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ पढ़ने के लिए आते हैं। और इनकी कुर्बानियां देख देख कर हमें रश्क आता है, कैसी कैसी कुर्बानियां देकर ये लोग यहां रह रहे हैं। कम से कम ये तो होता ही है कि एक साल 9 महीने अपने घर से जुदा रहे, लेकिन मैं बहुत सारे तलबा वो भी होते हैं जो दूर दराज मुल्कों से आए हैं, वो छुट्टियों में भी 3 महीने की छुट्टियां होती हैं, शाबान की 15 तारीख से शव्वाल की 15 तारीख तक 2 महीने की छुट्टियां होती हैं। इन छुट्टियों में भी वो जा नहीं सकते, वो यहीं रहते हैं, वो कुछ दूसरे कोर्स करते रहते हैं दारुल उलूम में। इनकी कुर्बानियां हैं और बड़ी भारी कुर्बानियां हैं, और ये कुर्बानियां अगर ना हो, इल्म की खातिर बड़ी कुर्बानियां दी गई हैं, बड़ी बड़ी कुर्बानियां लोगों ने दी हैं, जिहाद के रास्ते में भी बड़ी कुर्बानियां दी हैं, तबलीग के रास्ते में भी बहुत बड़ी कुर्बानियां दी हैं, और तालीम के रास्ते में भी बहुत कुर्बानियां दी हैं। मगर याद रखिए, तीनों काम बहुत जबरदस्त हैं, अल्लाह के रास्ते हैं, लेकिन इल्म दीन का रास्ता इन तमाम रास्तों में सबसे ज्यादा अहम है, सबसे ज्यादा अहम है। देखिए, पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला तो उस तारीख से शुरू हो गया जिस तारीख में गारे हिरा के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुरान करीम की सबसे पहली आयत नाजिल हुई, इकरा बिस्म रब्बिकल लजी खलक خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم। सबसे पहली आयत आई, उस पहली आयत का भी सबसे पहला जुमला क्या, पढ़ो इकरा बिस्म ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم। फिर दोबारा हुक्म है, पढ़ो आपका रब अकरम है, الذي अल्लम अबिल कलम जिसने तालीम दी कलम के जरिए से, अल्लम अल इंसान अमालम यालम उसने तालीम दी ऐसे उलूम की जो आदमी को पहले से हासिल नहीं थे। ये तमाम आयात सबसे पहले नाजिल हुई हैं और इन सब का ताल्लुक पढ़ने पढ़ाने से है, तालीम और ताल्लुम से है। और सबसे पहला पैगाम ये है
और फिर यही आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आलात पढ़कर हजरत खदीजा को सुनाई, हजरत अबू बकर सिद्दीक को सुनाई, सहाबा इकराम को सुनाई गई और ये सिलसिला चला और ढाई साल तक तबलीग, तकरीबन ढाई साल तक गुजरे हैं, तबलीग का हुक्म नहीं था, बस ये कि पढ़ो पढ़ो और पढ़ाओ, जो कुछ तुम्हें मिल गया ये आयतें मिल गई हैं इन्हीं के अंदर, और अभी तक और कोई काम नहीं आता, ना नमाज ना रोजा ना कुछ। ढाई साल के बाद सूरह मुद्दसिर नाजिल हो गई, या अय्युहल मुद्दसिर कुम फअंजिर वरब्बका फकब्बिर, ए मुद्दसिर चादर को लपेटने वाले उठ जा, उठ खड़ा हो, अब अपना काम कर और लोगों को अल्लाह के अजाब से डराओ, तबलीग का काम भी करो, दूसरों तक भी पहुंचाओ यह इल्म जो तुमको मिल रहा है वही के जरिए से। फिर 10 साल और गुजरे मक्का मुकर्रमा में, जिहाद नहीं था। 13 साल गुजरे नबूवत के बाद, 13 साल तक जिहाद नहीं था। जिहाद हिजरत करके मदीना तैयबा तशरीफ लाए तो वहां आकर जिहाद के अहकाम भी आ गए और फिर जिहाद का सिलसिला भी बड़े पैमाने पर शुरू हुआ और तीनों कामों का सिलसिला बराबर जारी रहा, तालीम दीन भी, तबलीग दीन भी और जिहाद भी। लेकिन दहशतगर्दी नहीं, जिहाद था वो, दहशतगर्दी का नाम लोगों ने, बहुत सारे दुश्मना ने इस्लाम ने इस्लाम दहशतगर्दी का नाम जिहाद रख दिया है। जिहाद बड़ी मुकद्दस चीज है, अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए, हम तो दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें जिहाद की तौफीक अता फरमाए जो हकीकी माने में जिहाद हो। लेकिन आप तरतीब देख रहे हैं, सबसे पहले पढ़ना पढ़ाना, दूसरे बात दूसरे नंबर पर तबलीग, तीसरे नंबर पर जिहाद। सबसे अफजल काम जो है इल्मी कामों में, दीनी कामों में, ये इल्म है। और वजह उसकी ये है कि इल्मी पर तो मदार है सारा, अगर इल्म नहीं होगा तबलीग किस चीज के करोगे, अगर इल्म नहीं होगा तो जिहाद कैसे करोगे, जिहाद नहीं करोगे फिर वो दहशतगर्दी होगी, वो फिर जिहाद नहीं होगा। तो इस्लाम तालीम सबसे पहली चीज है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फजल व करम है कि ये मदारिस हमारे पाकिस्तान के, हिंदुस्तान के, और अब तो अल्हम्दुलिल्लाह यहां के शाखें तकरीबन पूरी दुनिया के मुल्कों में फैल गई हैं, ये इल्मे दीन का काम कर रहे हैं, कुर्बानियां देकर कर रहे हैं। मैं रात ही 1 बजे वापस आया, कोयटा गया हुआ था 3 दिन से, माशाल्लाह वहां दारुल उलूम के तलबा इतने हैं, मदरसे जो चला रहे हैं, मदरसों के मोहतमिम हैं, शेखुल हदीस हैं, असातिज़ा हैं, इतनी लातादाद हैं। एयरपोर्ट पर ही उनके वो इस्तकबाल के लिए जो आए थे, कोई बड़ा लंबा जुलूस था सर, हजारों आदमियों का, गाड़ियां ही गाड़ियां थी, और ये सब हमारे दारुल उलूम के पढ़े हुए लोग थे। यहां से गए, एक तालिबे में तो ऐसा मिला क्योंकि यहां हमारे पास था, हर वक्त साथ था, और वो मुझसे कह भी रहा था कि मुझे पता है कि आप कोयटा जा रहे हैं, मैं आपका एयरपोर्ट पर इस्तकबाल करूंगा। चुनाचे हम रात को गए, रात को पहुंचे वहां एयरपोर्ट पर, जहां और सब इस्तकबाल कर रहे थे वो भी मौजूद था। वो कह रहा मैं आज सुबह पहुंचा हूं, बाई रोड आया हूं, जब मस्तूंग में दाखिल हुआ तो दारुल उलूम को याद करके बहुत रोया, मैं दारुल उलूम को याद करके बहुत रोया। ये इल्मे दीन की चाशनी है, उसका वतन पशीन में है, कोयटा से भी तकरीबन 2-2.5 घंटे का रास्ते पर है, मगर फिर वो नहीं किया, कहे कि मैं तो जब तक आप, मैं आपको एयरपोर्ट पर छोड़ के आऊं। चुनाचे रात एयरपोर्ट पर उसने आखिरी आदमी जो मिला वो वही था। अब इनको इश्क है अपने असातिज़ा से, अपने मदरसों से, अपने मदर इल्मी से। ये इश्क आपको कहीं नहीं मिलेगा, किसी यूनिवर्सिटी में नहीं मिलेगा आपको, किसी स्कूल में नहीं मिलेगा, किसी कॉलेज में नहीं मिलेगा, न प्राइवेट स्कूलों और कॉलेजों में मिलेगा, न सरकारी स्कूलों और कॉलेजों में मिलेगा, ये अल्लाह वालों के इन मदरसों में मिलेगा, बोरिया नशीनों के पास मिलेगा। और ये वो लोग हैं जिनके आबा अजदाद ने फाके कर कर के इल्म दीन हासिल किया है, अपनी जानें खपाई हैं इल्म दीन के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह हमें तो वो कुर्बानियां नहीं देनी पड़ी, हमें तो हमारे बुजुर्गों के तो फैल बहुत सारे काम आसानी से मिल गए,
लेकिन आप खुद ये दारुल उलूम भी देखें किन मराहिल से गुजरा है। यह आज दारुल उलूम कराची है और सन 1956 में 57 में जब यहां मुंतकिल हुआ दारुल उलूम शहर से, शहर की एक छोटी सी इमारत नानक बाड़े में था यह इदारा, यहां मुंतकिल हुआ, हम तालिबे इल्म थे, हमारी तालीम के 4 साल बाकी थे। ये क्या चीज थी, रेगिस्तान था, कराची से 13 मील दूर, 13 मील दूर तक कोई सड़क नहीं थी, कोई आबादी नहीं थी, कोरंगी भी आबाद नहीं हुआ था, लांडी कालू ने भी आबाद नहीं हुई थी, डिफेंस सोसाइटी का भी कोई आबादी का तस्वुर नहीं था। यहां से लेकर रेग समंदर के किनारे तक रेगिस्तान ही रेगिस्तान था। यहां बराबर में शराफी गोट था एक, ये जगह शराफी गोट के नाम से मालूम थी। एक साउथ अफ्रीका के एक आदमी ने 56 एकड़ जमीन थी उसकी, वो उसने लाकर दारुल उलूम को दे दी वाली साहब को। वाली साहब रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि भाई मैं उस रेगिस्तान में तो अपने तलबा को कहां बिठाऊंगा, कहां पढ़ाऊंगा, कहां रखूंगा। तो एक अल्लाह के बंदे ने, अब्दुल लतीफ बाबा ने मरहूम ने कहा कि हजरत आप हां कर दीजिए, आप इमारतें बता दीजिए, सबसे कम से कम कितनी इमारतों की जरूरत है, वो सब जब बन जाएंगी तो मैं आपको और तलबा को गाड़ी में लेकर पहुंचा दूंगा, बसों में लेकर पहुंचा दूंगा। उसने 3 इमारतें बनवा दी, एक इमारत दरसगाहों की, 2 इमारतें तलबा के रहने की, मस्जिद भी नहीं थी उस वक्त, ये रेगिस्तान था, हम इधर आ गए। अल्लाह अकबर, वो जो रेगिस्तान की जिंदगी हमने गुजारी है, बस अल्लाह का बड़ा फजल होकर हम शुक्र अदा करते हैं, अल्लाह ताला ने हमारी जिंदगी में एक ये हिस्सा भी हमें दे दिया। जब सुई के साथ यहां ना टेलीफोन था, न बिजली थी, न गैस था, न नल का पानी भी नहीं था, नलों कुएं का पानी आता था, वो हम गाँवदी बन गए थे, गांव के आदमी बन गए थे। जब कराची जाते थे, शहर जाते थे अपने घर, तो कहते थे हम कराची जा रहे हैं, वहां से जब आते तो कह रहे थे शराफी जा रहे हैं। और ये सारा रेगिस्तान था, बिच्छुओं से भरा हुआ, सांपों से भरा हुआ, गीदड़ों से भरा हुआ, दरिंदों से भरा हुआ। जोर की नमाज के लिए एक हाल में नमाज पढ़ते थे, तो जोर की नमाज में जब निकलते थे तो चंद कदम आगे की जगह पर हमें कोई आदमी नजर नहीं आता था, इतना रेत उड़ती थी इस वक्त, उसी रेत में जिंदगी गुजारी है। रोजाना बिच्छू किसी ना किसी को काट देता था, एक दो आदमी को बिच्छू रोज काटता था, सांप रोजाना तकरीबन निकलता था, मगर सांप ने अलहम्दुलिल्लाह कभी काटा नहीं। खैर, ये लंबी दास्तान है, दिल चाहता है कि आप हजरात कभी उसको भी पढ़ें। तो दारुल उलूम हो या दीनी इदारे जितने हो, दारुल उलूम देवबंद सबसे पहले हमारे सिलसिले का की दरसगाह दारुल उलूम देवबंद है। वो कैसे कैसे पेट पर पत्थर रखकर फाके कर कर के हमारे इन बुजुर्गों ने इस दारुल उलूम को पाला, दारुल उलूम देवबंद को बनाया, क्या बताऊं क्या क्या कुर्बानियां दी हैं बुजुर्गों ने, तो बहुत कुर्बानियां दी हैं। 1400 साल से कुर्बानियों का सिलसिला चल रहा है, और दिल चाहता है कि कभी उन कुर्बानियों के कुछ वाकयात आपको सुनाता रहूं। एक करीबी वाक्य सुनाता हूं, ये तो पूरे बुजुर्गों के सदियों पुराने वाकयात तो बहुत हैं, एक करीबी वाक्य सुनाता हूं। हमारे दादा मौलाना अहमद यासीन साहब रहमतुल्लाह अलैह, जिनके नाम पर ये दरवाजा है दारुल उलूम की मस्जिद का, ये हमारे दादा हैं। ये दारुल उलूम देवबंद के हम उमर थे, जिस साल दारुल उलूम कायम हुआ उसी साल ये इनकी विलादत हुई थी। इनके अच्छा, यहां कोई मदरसा पहले था ही नहीं, ये तो अलबत्ता एक इनके जो वालिद थे खलीफा तहसीन अली, वो मुअल्लिम थे, वो उस जमाने की जो कुछ तालीम दिया करते थे, कुछ घरों कुछ गैर मुनज्जम किस्म का मकतब सा था, उसमें पढ़ाते थे, उसमें और मर्द भी पढ़ते थे, बच्चे भी पढ़ते थे, तालीमी सिलसिला था कुछ, उसकी तफसील हमें याद नहीं, मालूम नहीं। उनके मजार की हमने जियारत की है देवबंद में।
अल्लाह अकबर। तुम्हारे दादा के वालिद खलीफा तैसिन अली आखिर जमाने में नाबीना हो गए थे और उनके ये बेटे नौजवान थे, इनको किसी काम में लगा सकते थे, कमाने के काम में लगा देते, इनको दारुल उलूम देवबंद में पढ़ने में लगा दिया, दाखिल कर दिया। जो सहारा मिल सकता था बेटे से उसको पढ़ने में लगा दिया, खुद माजूर आंख से और कोई जरिया माश नहीं। इन्होंने किस तरीके से जिंदगी गुजारी फकर फाके के साथ हमारे दादा ने, यहां तक कि आखिरी साल आ गया दौरे हदीस का। दौरे हदीस में मेहनत इतनी ज्यादा होती है कि सुबह से लेकर रात तक असबाक होते रहते हैं, फुर्सत ही नहीं मिलती तालिबीन को किसी और काम की। उस जमाने में नाश्ता नहीं होता था, नाश्ता तो बड़े मालदार लोगों का काम समझा जाता था। फजर की नमाज के बाद उठते थे, सबक में चले गए दारुल उलूम देवबंद में, 12 बजे वहां से आते थे, उस वक्त रोटी खाते थे नाश्ते के बगैर, नाश्ते का रिवाज नहीं था वहां उस जमाने में। एक दिन आए दोपहर, जून की गर्मी में दोपहर को भूख से बेताब सबक पढ़कर आए, वालदा से कहा अपनी कि अम्मा खाना दे दो, रोटी दे दो। मां की आंखों से आंसू पर टपक पड़े, टप टप। कहा कि बेटा आज तो कुछ भी नहीं खाने को, मैं तुम्हें क्या दूं, जवान थका हुआ, रात को किसी वक्त खाना खाया था। तो वालिद साहब ने इनके कहा कि देखो बेटा एक सूरत हो सकती है, हमारी छोटी सी कुछ जमीन है बस्ती से बाहर, गंदुम उसमें तैयार खड़ी है, तुम चले जाओ तो गंदुम काट लाओ, वहां से खेती काट लाओ थोड़ी सी, तो उसको साफ करके खाना पक जाएगा। उसी भूख की हालत में वो खेती में गए, खेती काट के एक बंडल सा बनाकर सर पे लाद के लाए, माँ और बेटे ने मिलकर उसको साफ किया, फिर माँ ने उसको खोशे निकाले, खुद दाने निकाले गंदुम के, फिर उसको पीसा, पीस कर रोटी खिलाई, रोटी खिलाई, और फिर जोहर के बाद फिर सबक में चले गए। ये इल्मे दीन के रास्ते में की कुर्बानियां हैं, ये आसानी से नहीं पहुंचा, बड़ी कुर्बानियों से पहुंचा है। अल्लाह ताला हमें इसकी हिफाजत की तौफीक अता फरमाए। बाकी बातें इंशाअल्लाह अगले जुमा को। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।